बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये वॉशिंग मशीन की मोटर है सुखाने वाली की। ये मशीन जो मोटर है बिल्कुल जाम हो चुकी है। इसके अंदर पानी की वजह से मोटर जो है ये जाम हो जाती है। ये ऊपर जो ड्रम सील होती है, जब यहाँ से पानी लीक होता है तो फिर सीधा मोटर में जाता है, तो इसलिए ये मोटर बिल्कुल जाम हो जाती है। और एक ड्रेन सील होती है, उसकी वजह से भी ये मोटर जाम हो जाती है। अभी ये मोटर के जो कनेक्शन काटने हों, ये यहाँ से काटें ताकि तीन दोबारा लगाने के परेशानी नहीं आए। तो जैसे आप कनेक्शन काटें तो वैसे आप तारें जोड़ देंगे। अब देखिए ये कलर लगे हुए, ये लाल वाली है, ये पीले वाली, ये पीली तार जो है हमारी कॉमन है। ये देखो ये कॉमन तार है हमारी, इसलिए हमने थोड़ा सा टुकड़ा वहाँ से रहने देना दिया ताकि दोबारा मोटर जो लगाए परेशान नहीं हो। इस तरीके से आपने मोटर के कनेक्शन करने कि दोबारा आपको पता चल जाए ये मोटर कनेक्शन कैसे कराए थे। उसके बाद फिर नीचे से फिर वहाँ से उसके ग्रिप निकालने, मोटर के ग्रिप निकालेंगे तो फिर ये मोटर आसानी से बिल्कुल बाहर आ जाएगी। फिर ऊपर से टप जो है वो घुमाना है। और 8 की टामी तकरीबन 8 की भी लगती है और 10 की भी लगती है और 12 की भी लगती है। 3 टामियाँ इसमें लगती हैं। जो नट इसमें लगा होगा वही टाइमिंग आपने इस्तेमाल करनी है। यहाँ से इसको देखो नट में हम खोल दिए, इसको अलग कर ले। ये देखिए ये 8 का इसका बोल्ट इसमें लगा हुआ था तो आसानी से ये खुल गया। अभी हमने इसकी मोटर जो है बिल्कुल बाहर निकाल दी है। फिर भी मोटर हाथ से घुमा रहे हैं, बिल्कुल भी नहीं घूम रही। बिल्कुल इसके ब्रश जो हैं वो जाम हो चुके हैं। ऑयल वगैरह भी करके देख लिया, फिर भी ये नहीं है सही हो रही। इसलिए अब इसकी 4 जिप्टें जो हैं ये लगी हुई हैं चारों तरफ से, फिर ये आपको निकालनी होगी। आपके पास एक हथौड़ा हो, ऐसे बारीक शाफ्ट हो, फिर हमने ये लोहे के ऊपर नीचे सपोर्ट देके ये ऊपर से पतली मरबा जो शाफ्ट है उससे हम चोट मारेंगे, रिप्टें इसकी बाहर आ जाएंगी। ये देखिए हम चोट मार के रिप्टें निकाली। इस तरीके से आप रिप्टें बाहर निकालेंगे। चारों रिप्टें हमने निकाल दी। ये देखिए ये बिल्कुल इसकी वेंडिंग तो बिल्कुल ओके है। ये देखिए ये पानी गया, पानी की वजह से ये खड़े खड़े जाम हो गई मोटर। अभी हम इसको अंदर ऑयल वगैरह डालेंगे तो इंशाल्लाह ये सेट हो जाएगी। दोनों ब्रशों को ऑयल लगाना है, ऑयल लाजमी लगाना है ताकि ये दोबारा चलती रहे। इसके जो नीचे ब्रश हैं वो पूरे ऑयल से भर देना है। अच्छी तरीके से पहले रेगमाल मारना है, रेगमाल मार के साफ सुथरा करके फिर इसके अंदर ऑयल डालें। ऑयल डालने के बाद फिर तो उसके बाद दोबारा इसकी फिटिंग करनी है। ये देखिए हमने इसकी फिटिंग कर दी। अभी वही रिप्टें भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, और नहीं तो आप 10 के बोल्ट ले लें, वो भी आप लगा सकते हैं, वो भी सही रहते हैं। दोबारा रिप्टें लगाएंगे तो फिर जेने काम हो जाएगा, और दोबारा ये नट बोल्ट लगाएंगे तो वो आपके लिए दोबारा के खोलने पड़ेगी तो आपके लिए आसानी होगी। इसलिए मैंने तो अभी इसकी मेरे पास बोल्ट नहीं पड़े हुए, मैंने इसकी दोबारा वही रिप्टें जो है वही लगा रहा हूँ। ये देखें जो इसमें से निकली रिप्टें वही हल्का हल्का से इसकी चोट मारेंगे, चोट मार के फिर अंदर लगा देंगे और नीचे सपोर्ट देके फिर ऊपर शाफ्ट से अब हथौड़े से चोट मारेंगे, ये रिप्टें खुद ब खुद बैठ जाएंगी। अभी हमने रिप्टें लगा दी तो अभी इसको सीरीज पे चेक कर रहे हैं कि मोटर चल रहा है कि नहीं चल रहा। ये देखिए हमारा मोटर बिल्कुल ओके हो गया, अभी आवाज़ भी नहीं आ रही, बिल्कुल ओके चल रहा है। ये देखिए सीरीज पे चेक करा है, करंट वगैरह कुछ भी नहीं आ रहा, बिल्कुल ओके चल रही है। देखें बेहतरीन मोटर चल रही है। ये है छोटा सा फॉल्ट है तो आपको करेगा तो ये बोलेंगे आपकी मोटर चेंज होगी, लेकिन मैं चेंज नहीं होती मोटर, ये सेट हो जाती है पुरानी मोटरें। अब ये सेट करवा लिया करें। और वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी वाला बटन भी दबा दें और लाइक भी कर दें। अब ये मोटर बिल्कुल भी चेंज नहीं करें, आपकी मोटरें सही होती हैं, ऐसे निकाल के दे देते हैं मोटर ख़राब हो गई है। इनके ब्रश वगैरह भी डल जाते हैं और सेट सही हो जाती है मोटर। ये अल्लाह हाफिज़।